भूले से भी अपने बच्चों को ये कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक मत दिलाएं, क्योंकि ये दवाई नहीं बल्कि एक जहर है। पिछले कुछ दिनों में इस कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक के पीने की वजह से एक दो नहीं बल्कि 20 से ज्यादा बच्चे मौत के मुंह में चले गए हैं। हुकूमत ने, सरकार ने इस कंपनी का जो मालिक है उसको गिरफ्तार कर लिया है। इस कंपनी की जितनी मसनूआत प्रोडक्ट्स हैं सब पर पाबंदी लगा दी है। जब बच्चे को खांसी हो, आप खांसी की दवाई डॉक्टर के पास लें तो उसका नाम जरूर पढ़ लें, कहीं उसमें कोल्ड ड्रिंक तो लिखा हुआ नहीं है, क्योंकि आप दवाई कहकर लेंगे वो बच्चे के लिए जहर बन जाएगी और बाद में कफ से अफसोस बनने के अलावा कोई चारा ना होगा। तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, खुद भी आगाह रहिए और शेयर करके दूसरों को भी आगाह कीजिए। शुक्रिया।